हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं अपनी सिस्टर से मिलाने वाली हूँ जो कि यूएसए से आई है। उसको थोड़ा थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है तो मैंने उसके लिए काढ़ा बनाया है। देखिए उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। पहले ये अदरक जो कि मैंने कद्दूकस किया है, और ये है रेजिन्स, उसको भी थोड़ा क्रश कर लिया है। अदरक एंटीऑक्सीडेंट है और एंटी माइक्रोबियल है, और रेजिन्स फॉर स्वीटनेस एंड कफ सप्रेसेंट। और ये है हल्दी जो कि बॉयल करेंगे, उसके बाद इसको डालेंगे। और ये एंटीवायरल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी है। और 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 5-6 लौंग जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी है। और काली मिर्ची 8-10 जो कि कफ सप्रेसेंट और नेज़ल ब्लॉकेज को ठीक करती है। मैंने गैस पे पानी चढ़ा दिया है 2 कप्स। अब इसमें हम अदरक और रेजिन्स डालेंगे। अब इसमें लौंग, काली मिर्ची और दालचीनी डाल दिया। इसमें हम टर्मरिक भी डालेंगे जो कि एंटी वायरल है। हम इसमें तुलसी के पत्ते डालेंगे जो कि हमारे गले को आराम देते हैं, सूद करते हैं। थोड़ी देर 2-3 मिनट इसको बॉयल करेंगे अच्छे से। अभी हमारा काढ़ा बॉयल हो चुका है। अब इसमें हम छानेंगे। अब हम इसको दिन में 3-4 बार सिप बाय सिप करके लेंगे तो हमारा थ्रोट इन्फेक्शन चला जाएगा। Hi, this is the sister of Madhu and this is the काढ़ा जिसकी आपकी रेसिपी जस्ट देखी। ये काढ़ा अभी मैं 2 दिन से पी रही हूँ और it just feels wonderful to my throat. So definitely try the recipe if you're suffering from cold या कुछ आपको cough type का है या viral infection. These are all very good ingredients. Please add some honey if in the end. Or please like, share and subscribe her channel Smart Kitchen with Madhu. और आपको ऐसी अच्छी रेसिपी मिलती रहेंगी। Cheers. Thank you.